तो दोस्तों ये हो गया हीरो एक्सट्रीम। तो हम लोग अभी लगाएंगे इसका क्लास प्लेट तो नया बैठा दिया, ठीक है ना। भाल्व लगेगा, पिस्टन लगेगा, ये देखिए इसमें घुसा दिया, सिलेंडर थ्रेड बनाना होगा, पिस्टन नया लग जाएगा। और इसका जो है इंजन खुलना पड़ेगा, ये देखो बेरिंग टूट गया इंजन का। এখন তো হচ্ছে না গো, এক ঘন্টা এইটিও বানছা। ওকে টিভিএস এর নিয়ে এসো, ভালো দেহা এই গাইতে টিভিএস এর টিও বানো, গেলা টিকবো না, ভালো আমার আপনার টিভিএস নিয়ে এসো, এসব গাইতে গেলা টিকবো টিও। টিভিএস এ 300 টাকার মতো নিব, 250-300 টিভিএস নালে আমার अपनी एसो। तो दोस्तों ये हो गया बेरिंग, बाहर में कोई काम आ गया तो ट्यूब लाया कम दम वाला, तो हम ले अपाची हेवी वाला लाया। यही देखो यहाँ पे बेरिंग टूट गए, और इन जैसे स्टार्ट करते हैं मतलब खप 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 आवाज़ करता है, टंग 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 ऐसा। तो धुआं बनने स्मोक का भी प्रॉब्लम था। पिस्टन भी सीज है, क्लास प्लेट भी लगा दे, भाल्व भी हो जाएगा। और ये साउंड ये देखिए बेरिंग टूटा हुआ है, तो इसके लिए हम लोग को फुल इंजन खोलना पड़ेगा, ठीक है ना। ये सेटिंग करेंगे, नया बेरिंग सेटिंग करने के बाद भी हम लोग देखेंगे। ऐसा नहीं हिलेगा, देखो ये नहीं हिलता ना, ऐसा ही नहीं हिलेगा, ठीक। ये देखो कैसा हिलता है, ये भी तो इसमें तो बेरिंग है नहीं, फिर भी नहीं हिलता। ये देखो ये ऐसा आवाज आता है, खप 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 खप। तो हम लोग को इसके लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, गियर पिनियम भी निकालना पड़ेगा, ठीक है ना। तो बेरिंग निकालना पड़ेगा, तो पूरा चेम्बर निकालना पड़ेगा, फुल इंजन ओपन करना पड़ेगा। तो फटाफट से हम लोग खुलते हैं इंजन को, और ये बेरिंग लगाते, फिर सेटिंग करने का बाद हम लोग दिखाएंगे, ऐसा नहीं हिलेगा। तो फटाफट से हम लोग खुलते हैं, वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। ये हो गया पार्ट 1, देखिए।